Good morning, students. So yesterday we started with the procedure of formation of a company. There are three stages in the formation of a company. If you are going to start a public limited company, which is promotion. Okay, just wait. Promotion of a company. Second is incorporation of a company. And third one is capital subscription. But if a private limited company is to be formed, you can start your business after getting certificate of incorporation, that is after the second stage, promotion and incorporation, which is the second stage. After incorporation, you get certificate of incorporation from the registrar, and then you can start your business. Because you are going to start a private limited company, there is no need to subscribe capital from the public. So capital subscription stage does not come in your way of starting a business. You can start your business after second stage. Okay. So we will be studying all these stages one by one. First stage, promotion. So we have already studied promotion means, you know, thinking or conceiving of an idea or an opportunity and taking all the necessary steps to give it a practical shape, right? So what are the functions of a promoter, or who may be the promoter? I told you yesterday that promoter may be an individual. It could be group of individuals, or it could be an already existing company who wants to enter into a new business, right? So let us see the various functions of the promoter. First function being identification of business opportunity. So it's the first and foremost function of the promoter. He has to conceive of an idea. He has to think what kind of, you know, business he wants to enter into. This idea or opportunity could be relating to production of a new product, or providing a new kind of service, or providing the same product through different channel, right? So after you have, conceived of an idea, it is important to know whether that idea is feasible or not. Kya ye idea feasible hai ke nahi hai? So uske liye promoter ko feasibility studies conduct karni padti hai. So what are the feasibility studies? So feasibility studies are conducted to see whether the opportunity which has been identified by the promoters, they can be given the practical shape or not. Can they be converted into real projects or not? So because to conduct feasibility studies is kind of technical, so we can take the help of professionals. These professionals could be CA, chartered accountant, engineers, etc. So promoters need to conduct three kind of feasibility studies. First being technical feasibility. See, we have to see whether it is possible to execute the idea technically or not. That is the raw material which is required, or the machinery which is required for the so thought of business, is it easily available or not? If the raw material is not available or the machinery is not available, it simply means that the idea is not technically feasible. So we cannot move ahead. We have to think of another idea. On the other hand, if it is technically feasible, agar hame lagta hai ki hame ye idea jo hai ye technically feasible hai, यानी इसके लिए जो रॉ मटेरियल है वो भी हमें मिल जाएगा और मशीनरी वगैरह में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, तो इट्स अ ग्रीन लाइट, वी कैन यस मूव अहेड विद दिस प्रोजेक्ट. बट बिफोर मूविंग अहेड, बिफोर गिविंग इट अ फाइनल गो, यू हैव टू कंडक्ट फाइनेंशियल एज वेल एज इकोनॉमिक फीजिबिलिटी. बेटे फाइनेंशियल फीजिबिलिटी का मतलब क्या है? वी हैव टू सी कि जो फंड्स हमें इस प्रोजेक्ट को अंडरटेक करने के लिए चाहिए,
ठीक है, क्या वो हम इजीली अरेंज कर पाएंगे कि नहीं. इफ यू आर स्टार्टिंग अ प्राइवेट लिमिटेड कंपनी देन फंड्स हैव टू बी जनरेटेड इंटरनली. सो यू हैव टू सी वेदर द फंड्स विद द प्रमोटर्स इज सफिशिएंट टू सेट अप द बिजनेस और नॉट, और द रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ लोन कैन बी ऑब्टेन्ड फ्रॉम द बैंक्स और अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और नॉट. So if you feel that the fund requirement will be fulfilled from the promoters itself or from the bank, then yes, green light, you can think of starting this business. But if you think that there is lack of financial feasibility of the project, yani ki aapko financial jo funds hain, funds jo hain, financial requirement hai इसकी वो फुलफिल नहीं हो पाएगी, देन यू हैव टू लेट गो ऑफ दिस प्रोजेक्ट एंड थिंक ऑफ अ न्यू आइडिया. ओके, आफ्टर यू हैव कंडक्टेड फाइनेंशियल फीजिबिलिटी, सी से यू हैव ग्रीन लाइट इज देयर, आपको लगता है कि सारे जितने भी फंड्स आपको चाहिए हैं वो अरेंज हो जाएंगे बेटे, तो इन दैट केस यू हैव टू कंडक्ट द इकोनॉमिक फीजिबिलिटी. Now, you might be thinking के financial and economic similar words हैं, दोनों का मतलब money से related है. So बेटे, let me tell you one thing here. Economic feasibility का मतलब है क्या ये जो project है ये हमें sufficient profit देगा या नहीं, is it going to be a profitable project or not. Let's say हमने 1 crore रुपया इस project में लगा दिया, और अगर हम यही 1 crore रुपया किसी को बाहर इंटरेस्ट पे देते हैं तो हमें जो है इसके ऊपर से 8% इंटरेस्ट मिलता है. ऑन द अदर हैंड, अगर हम ये 1 crore रुपया इस बिजनेस में लगा देते हैं तो हमें ऑन एन एवरेज बेसिस पर सिर्फ 6% ROI मिलता है. ROI मीन्स रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट. सो दिस इज नॉट एट ऑल फाइनेंशियली इकोनॉमिकली फीजिबल. बाहर देके आपको 9% मिल रहा है, यहाँ से आपको 6% मिल रहा है, तो इसका मतलब यू आर नॉट जनरेटिंग सफिशिएंट ROI, राइट. सो विच मीन्स दिस प्रोजेक्ट इज नॉट इकोनॉमिकली फीजिबल, ठीक है. सो लेकिन अगर आपको लगता है ये स्टडी कंडक्ट करने के बाद सारे उसके प्रोजेक्ट के एस्पेक्ट्स देखने के बाद आपको लगता है कि आपको अच्छा ROI देने वाला है ये प्रोजेक्ट, आपको एटलीस्ट 12% जो है वो इंटरेस्ट मिल सकता है इसके ऊपर, विच मीन्स दिस आइडिया इज इकोनॉमिकली फीजिबल एंड यू कैन स्टार्ट विद दिस बिजनेस. सो अगर आपने ये तीनों फाइनेंशियल फीजिबिलिटी स्टडीज कंडक्ट कर ली और तीनों से आपको ओके रिपोर्ट आई, ग्रीन लाइट मिल रही है, तो गो अहेड, ठीक है. दिस इज दिस आइडिया इज feasible, it is not only technically financially but also economically feasible, theek hai. So you can undergo this project. Financiability studies aapko yahi feasibility studies aapko yahi show kar rahi hai ki yes you can go ahead with this project, theek hai. Yahan tak bete kisi ko koi doubt? Now let's move on to the third function of promoter, which is name approval. But if you are going to start a company, of course you have to give it a name, theek hai. Aapko usko koi na koi naam dena padega, aapko uske liye koi naam sochna padega, right. So just give me a minute. Okay, so promoters, they have to select a name for the company. एंड ऐसा नहीं है कि जो उन्होंने नाम सोच लिया वही वो नाम रख सकते हैं एंड एवरीथिंग इज ओके. नो बेटे, दे हैव टू सबमिट एन एप्लीकेशन टू द रजिस्ट्रार ऑफ द कंपनीज, ठीक है. ओनली देन दे कैन गेट, दे हैव टू गेट द अप्रूवल ऑफ द नेम. सी द फंक्शन इज नॉट नेमिंग अ कंपनी, द फंक्शन इज नेम अप्रूवल. उनको अपनी कंपनी का नाम जो है वो अप्रूव करवाना है, ठीक है. सो फर्स्टली दे विल थिंक ऑफ अ नेम. इन फैक्ट दे हैव टू थिंक ऑफ 3 नेम्स, ठीक है.
क्योंकि समटाइम्स फर्स्ट नेम डज नॉट गेट अप्रूव्ड, सो प्रिकॉशनरी से दे हैव टू थिंक ऑफ द थ्री नेम्स, दे हैव टू राइट एन एप्लीकेशन, दे हैव टू गेट एन एप्लीकेशन फॉर्म. एप्लीकेशन फॉर्म जो होता है वो होता है परफॉर्मा INC1. ठीक है, आई विल बी जस्ट शोइंग यू दिस परफॉर्मा ऑल्सो, इट इज गिवन देयर इन योर बुक्स. मैं यहाँ पे शेयर करने वाली हूँ अभी, लेकिन उससे पहले आप समझ लीजिए, जब प्रमोटर्स ने अपनी कंपनी का नाम प्रपोज करना है तो पहली बार वो जो प्रपोज्ड नेम है वो किसी एग्जिस्टिंग कंपनी का नहीं होना चाहिए. इफ द कंपनी इज ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बाय द सेम नेम, यू कैनॉट नेम योर कंपनी बाय दैट नेम. लेट्स से बॉम्बे डाइंग, बॉम्बे डाइंग एक टेक्सटाइल मिल का नाम है, तो आपको भी अगर कोई टेक्सटाइल मिल खोलनी है और आप उसका नाम बॉम्बे डाइंग रखना चाहो तो ये नाम कभी भी अप्रूव नहीं होगा. ठीक है, सो यू शुड नॉट सिलेक्ट अ नेम विच एग्जिस्ट, विच ऑलरेडी एग्जिस्ट. ठीक है, और उसका सिमिलर नेम भी नहीं होना चाहिए. सिमिलर नेम भी यही इंडिकेशन देता है कि आप एक तरह से उस कंपनी का गुडविल का आप फायदा उठा रहे हैं. देन बेटे नेम जो है वो मिसलीडिंग नहीं होना चाहिए. मिसलीडिंग का मतलब है, हो सकता है आपका जो बिजनेस है, कंपनी का नाम है, वो जो आइडिया सजेस्ट कर रहा है कि ये कंपनी इस बिजनेस में है और कंपनी उस बिजनेस में है नहीं. ठीक है, जैसे कोई एडुकेशनल इंस्टीट्यूशन नहीं है लेकिन उसने अपने नेम में कुछ ऐसा वर्ड एडुकेशन लगा लिया जिससे लोगों को लग रहा है कि ये जो फर्म है, ये जो कंपनी है, ये एडुकेशन फील्ड में है. ठीक है, या मेडिको फील्ड में नहीं है लेकिन उसने अपने नाम में कुछ मेडिको वर्ड लगा लिया. सो सच काइंड्स ऑफ नेम्स आर मिसलीडिंग. ठीक है, सो समटाइम्स सच मिसलीडिंग नेम्स आर सजेस्टेड बाय द प्रमोटर, इवन दैट नेम विल नॉट बी अप्रूव्ड बाय द रजिस्ट्रार. ठीक है, तो इसीलिए बेटे तीन नाम इन द ऑर्डर ऑफ प्रायोरिटी दे आर गिवन इन द एप्लीकेशन टू द रजिस्ट्रार ऑफ द कंपनीज. अगर आप से जलंधर में कंपनी खोलना चाह रहे हैं तो आप पंजाब में रहते हैं, इसका मतलब आपकी स्टेट पंजाब है, तो जहाँ जिस सिटी में पंजाब का रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज का ऑफिस होगा, आपको वहाँ पर जाके ये परफॉर्मा लेना पड़ेगा, इस परफॉर्मा को फिल करना पड़ेगा. ठीक है, सो इस परफॉर्मा को जब आप फिल कर देंगे तो रजिस्ट्रार जो है वो देखेगा क्या ये परफॉर्मा जो है या ये जो नेम है आपने जो कंपनी का सजेस्ट किया है ये ओके है. अगर उसको ओके नहीं लगता तो सेकंड नेम, अगर सेकंड नेम भी उसको ओके नहीं लगता तो थर्ड नेम वो देख सकता है. और कई बारी तीनों नेम जो हैं उसको पसंद नहीं आते हैं तो इन दैट केस योर एप्लीकेशन में भी रिजेक्टेड. सो यू हैव टू कीप सर्टन थिंग्स इन माइंड वाइल यू नो सिलेक्टिंग अ नेम. वन थिंग, इट शुड नॉट बी ऑफ एग्जिस्टिंग कंपनी. सेकेंडली, इट शुड नॉट बी सिमिलर टू द एग्जिस्टिंग कंपनी. थर्डली, इट शुड नॉट बी मिसलीडिंग, यानी कोई ऐसा काम जो कंपनी नहीं कर रही लेकिन नाम से लग रहा है वो कर रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए. और चौथा बेटे कि कोई भी कंपनी एम्ब्लेम जो है, जैसे यहाँ पर ये जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एम्ब्लेम बना हुआ है, ठीक है, ये जो या UNO का या इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के एम्ब्लेम को वो उनकी सेंटिटी को या इन चीज़ों का इस्तेमाल हम अपने नाम में नहीं कर सकते. ठीक है, सो लेट्स सी दिस फॉर्म. When you go to the registrar and ask for form number INC1, ठीक है, Indian Company 1. So this is in accordance with the section 4 of Companies Act 2013. So ये आपको एक form दिया जाएगा. यहाँ पे देखो आप इसको कैसे fill करोगे. In language पहले है, फिर application for इनकॉर्पोरेटिंग. अगर आपने नई कंपनी इनकॉर्पोरेट करनी है तो पहला वाला टिक करोगे, लेकिन अगर आपको एग्जिस्टिंग कंपनी का नाम चेंज करना है तो ये सेकंड वाला आप टिक करोगे. ठीक है, फिर आगे देखिए रिजर्वेशन फॉर द नेम ऑफ इनकॉर्पोरेशन. इसमें आपको एप्लीकेंट, जो भी एप्लीकेंट है, प्रमोटर को
कोई भी ए बी सी प्रमोटर है, आपने कंपनी प्रमोट करनी है, आप अपना आइडेंटिफिकेशन नंबर अगर आपने लिया हुआ है, डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर अगर वो नहीं है तो आपका पैन नंबर होगा या पासपोर्ट नंबर होगा, वो फिल कर दीजिए. योर नेम, योर मिडल नेम, योर सरनेम. देन यू हैव टू टेल योर ऑक्यूपेशन. करेंटली आर यू सेल्फ एम्प्लॉयड, यू आर ए प्रोफेशनल, यू आर अ होम मेकर, अ स्टूडेंट और ए सर्विस मैन. ठीक है. देन एड्रेस, यू हैव टू फिल योर ओन एड्रेस, योर सिटी, योर स्टेट, पिन. ठीक है, ये सारी चीज़ें आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन है, इसमें कुछ ऐसा नहीं है जो आपको नहीं फिल करना आएगा. देन बेटे टाइप ऑफ ए कंपनी, सो कंपनीज एक्ट ने अलग अलग कंपनीज की टाइप्स हैं तो आपको देखना पड़ेगा. आपकी कंपनी सेक्शन 8 में आती है, पार्ट 1 में आती है, प्रोड्यूसर कंपनी है या न्यू कंपनी है. ठीक है, सो ये आपको फिल इन करना पड़ेगा. फिर उसके बाद सब कैटेगरी ऑफ प्रपोज्ड कंपनी, क्या ये पब्लिक कंपनी है, प्राइवेट कंपनी है या ओपीसी है. फिर दिस यू हैव टू फिल. फिर स्टेट, कौन सी स्टेट में आप अपनी कंपनी को रजिस्टर करवाना चाहते हैं. आपको कि मैम हमने एड्रेस ऊपर लिख दिया है, तो बेटे ज़रूरी नहीं है, अगर आप जलंधर के हो तो आपने जलंधर में ही कंपनी इनकॉर्पोरेट करानी है. हो सकता है कहीं और पर किसी और स्टेट में, या अगर चलो पंजाब में भी इनकॉर्पोरेट करा रहे हो तो पंजाब लिखना पड़ेगा यहाँ पे आपको. ठीक है. फिर ऑफिस, आपका ऑफिस कहाँ पे होगा वो आपको देना पड़ेगा. फिर बाकी प्रमोटर्स के DIN अगर आपके पास हैं तो वो भरने पड़ेंगे. सो ये सारी बेटे कुछ इन्फॉर्मेशन है आपको जो देनी पड़ेगी. उसके बाद अल्टीमेटली आएगा नेम से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे. ये देखिए, पर्टिकुलर्स अबाउट द प्रपोज्ड नेम पार्ट बी में, नंबर ऑफ प्रपोज्ड नेम्स फॉर द कंपनी. यहाँ पे उसने कहा है प्लीज गिव मैक्सिमम 6 नेम्स इन द ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस. सो इट्स क्वाइट पॉसिबल दैट नाउ द क्राइटेरिया हैज बीन चेंज्ड एंड ही इज आस्किंग फॉर द 6 नेम्स. सो प्रपोज्ड नेम, देन सिग्निफिकेंस ऑफ द की और पॉइंट वर्ड इन द प्रपोज्ड नेम. कोई भी एक की वर्ड जो है आपके नाम में, उसकी क्या सिग्निफिकेंस है. ठीक है, आपने वो नाम क्यों दिया है. देन स्टेट द नेम ऑफ द वर्नाकुलर लैंग्वेज इफ यूज्ड इन द प्रपोज्ड नेम. वर्नाकुलर लैंग्वेज मतलब आपने कोई ऐसा वर्ड यूज किया है जो कि आपकी रीजनल लैंग्वेज में है. ठीक है, जैसे आप पंजाब के हैं तो पंजाबी हो गया, आप साउथ के हैं तमिल हो गया, वो वर्नाकुलर लैंग्वेज होती है. तो अगर आपने वर्नाकुलर लैंग्वेज में कोई नाम में कोई वर्ड दिया है तो उसका आपको बताना पड़ेगा उसके बारे में. देन वेदर द प्रपोज्ड नेम इज इन रिजेम्बलेंस विद एनी क्लास ऑफ द ट्रेडमार्क रूल. आपका जो नाम आपने प्रपोज किया है, एक ट्रेडमार्क रूल्स है बेटे 2002, हम इतनी डेप्थ में अब नहीं जा सकते यहाँ पर. ठीक है, तो क्या आपका नाम उससे कहीं रिजेम्बल करता है, यस या नो आपने बता देना है. ठीक है, so proposed, whether the proposed name is based on the registered trademark or is subject matter of an application pending for registration under trademarks. So if it is so, you have to furnish the particulars of the trademark. So agar aapka naam, 13th question dekho, in case the name is similar to any existing company or to the foreign holding company, specify the name of such company. अगर आपको लगता है कि आपका नाम किसी भी एग्जिस्टिंग कंपनी के साथ मिलता जुलता है या किसी फॉरेन होल्डिंग कंपनी के साथ मिलता जुलता है, तो आपको उस कंपनी का नाम बताना पड़ेगा. और अगर आपको लगता है कि वो कंपनी से आपने NOC ले लिया है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट ले लिया है, ठीक है, आपने इनकॉर्पोरेशन करने से पहले ही इस कंपनी को मिलके उनसे बातचीत करके, हो सकता है बेटे मैंने आपको पहले भी बताया था ना, जैसे प्रमोटर है वो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कंपनी भी हो सकती है. जैसे रिलायंस कम्युनिकेशन है, अब रिलायंस एक नई ब्रांच खोल रही है, रिलायंस इन्फो कम्युनिकेशन. ठीक है, तो रिलायंस इन्फो कॉम को रिलायंस कॉम से NOC लेना पड़ेगा. ठीक है, सो इन उसके बाद कंपनी का ये जो नाम है वो आपको देना पड़ेगा. तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको फिल इन करनी पड़ेगी. सो इसमें से कुछ इन्फॉर्मेशन बेटे है जो वो टेक्निकल होती है, तो ऑब्वियसली हमें, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि एक प्रमोटर को सर्विसेज लेनी पड़ती हैं प्रोफेशनल्स की. ठीक है, सो इफ योर CA इज विद यू, ही विल बी मच फेमिलियर विद द कंपनीज एक्ट एंड विल बी एबल टू
fill in this form. उसके बाद बेटे let's अगर आपका नाम अप्रूव हो गया है उसके बाद next function है promoter का fixing up signatories to the memorandum of association. बेटे जो memorandum of association है वो कंपनी का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, ठीक है, जिसमें कंपनी के ऑब्जेक्टिव्स के बारे में लिखा हुआ होता है. सो हेयर ऑन द राइट हैंड साइड यू आर गिवन इंफॉर्मेशन अबाउट मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, ठीक है. मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन इज एन इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट ऑफ द कंपनी एज इट डिफाइंस द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द कंपनी एंड जो भी इसमें ऑब्जेक्टिव्स आइडेंटिफाइड हैं एक कंपनी सिर्फ वही एक्टिविटीज अंडरटेक कर सकती है, ठीक है. कोई भी कंपनी ऐसी एक्टिविटीज नहीं कर सकती जो कि उसके MOA में डिफाइंड नहीं है, ठीक है. सो जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है बेटे इसके डिफरेंट क्लॉजेज होते हैं. फर्स्ट क्लॉज होता है नेम क्लॉज. सो नेम क्लॉज में हम क्या देते हैं, कंपनी का नाम जिससे कंपनी जानी जाएगी, जिसको अप्रूव कर दिया है रजिस्ट्रार ने. सेकंड क्लॉज होता है रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज. सो जिस स्टेट में आप कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस खोलना चाहते हैं वहां पर उसका आप नाम लिखोगे, ठीक है. इस टाइम पे बेटे एग्जैक्ट एड्रेस देने की जरूरत नहीं है क्योंकि अभी आपकी कंपनी जो है ना वो फॉर्मेशन स्टेज पे है. अभी पता नहीं है ये कंपनी फॉर्म होती है कि नहीं होती. हो सकता है आपने जितने एफर्ट्स किए ये डाउन द ड्रेन चले जाएं. हो सकता है आपको अप्रूवल ना मिले फाइनली कंपनी को फॉर्म करने के लिए, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन ना मिले. तो ऑब्वियसली आपने अभी कोई रजिस्टर्ड ऑफिस आपने ऑफिस नहीं ले लिया है, ठीक है. तो इसीलिए एग्जैक्ट ऑफिस मांगेगा भी नहीं रजिस्ट्रार, वो सिर्फ आपसे उस स्टेट के बारे में पूछेगा जिस स्टेट में आपने अपनी कंपनी को रजिस्टर करवाना है, सेटअप करना है. जब आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिल जाएगा उसके विद इन 30 डेज आपको एग्जैक्ट एड्रेस भी देना पड़ेगा कंपनी के रजिस्टर्ड ऑफिस का, ठीक है. यू कैन नॉट यू नो आपको देना ही पड़ेगा. ये नहीं है कि एक बार सिर्फ स्टेट ही मेंशन करना है. आपको जैसे ही सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिल गया विद इन 30 डेज यू हैव टू सबमिट योर एग्जैक्ट एड्रेस. थर्ड बेटे क्लॉज होता है ऑब्जेक्ट क्लॉज. ऑब्जेक्ट क्लॉज में कंपनी जिस ऑब्जेक्टिव के लिए फॉर्म हुई है, ठीक है, उसको मेंशन किया जाता है पर्पस फॉर विच द कंपनी इज फॉर्म्ड. सपोज करो आप एक केटरिंग कंपनी खोल रहे हैं तो आप उसमें अपना ऑब्जेक्टिव लिख देंगे कि आपका जो ऑब्जेक्टिव है वो लोगों की पार्टीज में या कोई भी इवेंट्स पे अपना फूड केटर करना चाहते हैं, ये आपका ऑब्जेक्टिव है. सो कल को अगर आपने कोई भी एक अपने यू नो ऑब्जेक्ट क्लॉज में ऐसी चीज नहीं लिखी तो कल को आप लेट से आपने सिर्फ केटरिंग लिखा है, ठीक है, और कल को आप पूरी मैरिजेस ऑर्गेनाइज या इवेंट ऑर्गेनाइजर करने लग गए, इवेंट्स ऑर्गेनाइज करने लग गए, पार्टीज ऑर्गेनाइज करने लग गए. सो दिस इज बियॉन्ड योर ऑब्जेक्टिव. ये एक्टिविटी लीगली वैलिड नहीं मानी जाएगी, ठीक है. तो अगर आप कल को इवेंट्स भी ऑर्गेनाइज करना चाहते हैं तो आप अपने ऑब्जेक्ट क्लॉज में ये मेंशन कर सकते हैं, ठीक है. ओनली यू नो एनी एक्ट विच इज आइदर असेंशियल और इंसिडेंटल फॉर द अटेनमेंट ऑफ द मेन ऑब्जेक्ट इज डीम्ड टू बी वैलिड. सिर्फ वही एक्ट कंपनी का वही एक्ट वैलिड माना जाएगा जो कि मेन ऑब्जेक्ट के लिए इंसिडेंटल है या असेंशियल है, ठीक है. मेन ऑब्जेक्टिव लेट अस से आपने मेन ऑब्जेक्टिव लिखा है इवेंट ऑर्गेनाइजेशन, तो इवेंट्स ऑर्गेनाइज करने के लिए आप केटरिंग भी कर सकते हैं. सो दिस एक्ट इज असेंशियल और इंसिडेंटल फॉर द अटेनमेंट ऑफ इवेंट ऑर्गेनाइजिंग, राइट.
सो दिस एक्ट विल बी कंसिडर्ड एज वैलिड. अगर हम वाइसे वर्षा करके देखें, आपने केटरिंग लिखा है और आप इवेंट मैनेज करने लग गए, तो इवेंट मैनेज करना केटरिंग के लिए ना असेंशियल है और ना ही इंसिडेंटल है, तो ये एक्ट जो है वो वैलिड नहीं माना जाएगा. ठीक है बेटे, दीज आर द थ्री क्लॉजेस ऑफ एमओए व्हिच वी हैव कवर्ड टिल नाउ.